खूबसूरत देहाती खेत में एक बड़ी मुर्गी अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ खुशी से दाना चुग रही थी। बच्चे चहकते हुए माँ के इर्द गिर्द घूम रहे थे। अचानक नीले आसमान से एक बड़ी उकाब बिजली की तरह नीचे आई और अपने तेज पंजों से एक चूजे को उठाने की कोशिश की, लेकिन बड़ी मुर्गी फौरन अपनी जान की परवाह किए बगैर उकाब के सामने डट गई। उसने अपने परों को फैलाकर बच्चों को ढांप लिया और उकाब पर जोर जोर से चोंच मारने लगी। उकाब परेशान होकर पीछे हट गई और खाली पंजों वापस लूट गई।